सो गाइज, क्या आप जानते हैं कि आज जो एप्लीकेशन देने वाला हूँ उससे आप सिर्फ अर्निंग कर सकते हो, वो भी छोटा छोटा वर्क करके। क्या आप करना चाहते हो? अगर हाँ तो वीडियो को लास्ट तक देखो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा ना, जिससे आप डेली के डेली अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। चलिए हम एप्लीकेशन को ओपन करके दिखाते हैं आपको और उसके बारे में बता देंगे। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन डाउनलोड कैसे करना है, सबसे पहले आपको टाइटल पे क्लिक करना है। डिस्क्रिप्शन जो ओपन होगा वहाँ पे एक आपको ऐप लिंक मिलेगी। आप उस ऐप लिंक पे क्लिक करके ना प्ले स्टोर पे चले जाएंगे। वहाँ से आपको ये वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। आप देख सकते हो इस तरह से। अब इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। अब आप जिससे ओपन करेंगे ना तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल रहा है। अब आपको सिंपली यहाँ पे टिक लगा देना, उसके बाद कंटिन्यू विद गूगल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आप जैसे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे कुछ रिकैप्चा वेरीफाई होगा। उसके बाद आपकी जो ईमेल आईडी है आपके सामने आ जाएगी। कोई भी अपनी ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको एप्लीकेशन के अंदर चले जाना है। तो यहाँ पे थोड़ी देर हम वेट करते हैं जब तक ये वेरीफाई नहीं करता है, जब तक हम वेट करते हैं। उसके बाद मैं एप्लीकेशन चल के दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे लॉगिन फेल हो चुका है, दोबारा मैं ट्राई कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो अपनी ईमेल आईडी ओपन हो रही है। अब मैं कोई भी अपनी ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेता हूँ। रिकैप्चा वेरीफाई होने के बाद आपको केवल ईमेल आईडी आपको मांगेगा, तो आपको सिंपली अपनी ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको एप्लीकेशन के अंदर चले जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो अब इस तरह से लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आप देख सकते हो यहाँ पे आपको करना क्या है, तो अभी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे लोडिंग हो रहा है। यहाँ पे आपको कुछ फोटो वगैरह देखने को मिलेंगी जिससे आप देख सकते हो। उसके बाद उसके साथ साथ आप अर्निंग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छी अच्छी फोटो आ चुकी है हमारे सामने। आप चाहो तो इसे अपने वॉलपेपर में भी सेट कर सकते हो। अब आपको अर्निंग कैसे करना है ये प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ 3 डॉट लाइन का ऑप्शन मिल रहा होगा, आप उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे क्लिक करेंगे ना आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जैसे मैंने 3 लाइन पे क्लिक किया मेरे सामने इस तरह से इंटरफेस आ चुका है। आपके भी आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको होम, स्पेशल ऑफर, वॉलेट और रेफर एंड अर्न का ऑप्शन, इतना सारा आपको मेन ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद आप नीचे भी देख सकते हो और लॉग आउट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको सिंपली वॉलेट पे क्लिक कर देना है। अब आप जैसे वॉलेट पे क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको साइन अप बोनस 25 कॉइन मिल चुका है। अब आपको करना क्या है, अब आपको रेफर एंड अर्न का ऑप्शन मिलेगा। आप उस पर जैसे क्लिक करेंगे ना तो हर रेफर पे आपको 75 कॉइन मिलेगा। जैसे आप रेफरेंट को रेफर किए ना तो आपको 75 कॉइन मिलेगा। तो यहाँ पे आप कॉपी रेफरल लिंक करके अपने दोस्तों के साथ यहाँ पे शेयर कर सकते हो। तो इस तरह से आप रेफर भी कर सकते हो। अब आपको अर्निंग कैसे करना है ये वाला मैं आपको बता देता हूँ। स्पेशल ऑफर का ऑप्शन मिलेगा। अब आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे ना स्पेशल ऑफर के ऑप्शन पे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आप बहुत ही ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो। यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल करने को बोलेगा तो आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे 70 पॉइंट हो गया, 560 पॉइंट मिल रहा है योनो सर्विस का। तो आप इस तरह से अर्निंग कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारी कॉइन देखने को मिल रही है। यहाँ पे 910 कॉइन मिल रहा है योनो सर्विस का। तो आप इस तरह से कर सकते हो। इसके बाद मैं बैक जाता हूँ। अब आपको किसी भी वॉलपेपर पे आपको क्लिक कर देना है। अब आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा है, आप यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हो। जैसे थोड़ी देर वेट करेंगे ना यहाँ पे आपको लिखेगा वॉलपेपर बोनस एडेड। तो ये आपको यहाँ पे अपना वॉलपेपर बोनस ऐड हो जाएगा ना तो आपको बैक चले जाना है। अब देखो मेरा वो आ गया है, मैं इसे कट करता हूँ। उसके बाद बैक जाता हूँ। बैक जाने के बाद अपने वॉलेट में चल के दिखा देता हूँ आपको कितना कॉइन मिला है। तो यहाँ पे देख सकते हो 10-10 पॉइंट मुझे मिल चुका है। मैंने 2 बार न्यूज को वो एप्लीकेशन में जो वॉलपेपर है उसको देखा तो मुझे 10-10 कॉइन मिल चुका है। आप इसमें अनलिमिटेड बार देख सकते हो और अनलिमिटेड बार आप 10-10 कॉइन की अर्निंग कर सकते हो। तो इस तरह से आप इसमें अर्निंग कर सकते हो। अब बात आती है रिडीम लेने के लिए। तो सिंपली आपको वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आप जैसे वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह सेंटर पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको रिडीम का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आप जैसे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे बोल रहा है 300 कॉइन का 2 रुपीज़, यहाँ पे 2000 कॉइन का 20 रुपये, उसके बाद 5000 कॉइन का 55 रुपये और उसके बाद लास्ट में आता है, मैं आपको बता दूँ ऐड कट करके, तो लास्ट में आता है एक ऑप्शन। तो यहाँ पे देख सकते हो 10,000 कॉइन का 120 रुपये। जैसे आपके पास 300 कॉइन होती है ना तो आप 2 रुपये का रिडीम इंस्टेंट ले सकते हो। अब आपको करना क्या है, आपको रिडीम हिस्ट्री देखने के लिए आपको सिंपली इस पे वॉलेट पे क्लिक कर देना। उसके बाद रिडीम का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको हिस्ट्री दिखा देगा, जो कि अगर पेंडिंग में रहेगा तो पेंडिंग, नहीं तो आपका सक्सेस हो जाएगा तो सक्सेस। यहाँ पे 45 कॉइन हो चुके हैं। आप इस तरह से अपना वॉलपेपर देख के अर्निंग कर सकते हो। हर वॉलपेपर पे आपको 10 कॉइन मिलेगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे 30 वॉलपेपर देख लेना है और आपको 300 कॉइन मिल जाएगी। तो आपको 30 वॉलपेपर देखने के लिए आपको कुछ भी करना नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो वॉलपेपर बोनस एडेड बार बार ऐड हो रहा है। तो आप इस तरह से अर्निंग कर सकते हो। अगर ये वीडियो अच्छी लगी ना तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब कर देना। मैं पहले आपको बाद में सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको कोई भी परेशानी ना हो। एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल कैसे करना है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, उस पर आप क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं कहता हूँ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलेगी फिर किसी और इंटरेस्टिंग ऐप के बारे में वीडियो लेकर, तब तक के लिए बाय बाय।